1 Kings chapter 8. Od 1 rozdział 8. And verses 54 to 61. Aur vachan 54 se 61 tak. 54 se 61. Right, let's stand. We know this is Solomon's benediction after he finishes building the temple. Aur ye Suleiman raja ka benediction hai unka mandir banke hone ke baad. So this is his prayer. Ye unki prarthna hai. In verse 54, I'll read it in English and you can read it in the Hindi or any language that you are reading. It came about that when Solomon had finished praying this entire prayer and supplication to the Lord, he arose from before the altar of the Lord, from kneeling on his knees and with his hands spread towards heaven. He stood and blessed all the assembly of Israel with a loud voice, saying, "Blessed be the Lord, who has given rest to his people of Israel, and according to all that he promised," okay, "according to all that he promised, not one word has failed of all his good promises which he promised through Moses, his servant." This is the key verse in the message. Verse 56. And it says, not one word has failed of all his good promises. Verse 57, may the Lord our God be with us and he with our fathers, and may he not leave us or forsake us. Have you heard this promise before? May he not leave us nor forsake us. That he may incline our hearts to himself, to walk in all his ways, to keep his commandments and his statutes and his ordinances which he has commanded our fathers. And may these words of mine, which I have made up supplication before the Lord, be near to the Lord our God day and night, that he may maintain the cause of his servant and cause of the people Israel as each day he requires. But verse 61 is the key. Let your heart be wholly devoted to the Lord our God. And this is what he's saying, let your heart be devoted to the Lord our God, to walk in his statutes, उनके नियमों में चले, keep his commandments, और उनके नियम को पालें, as its day, जैसे कि उस दिन पे, we always have this conflict, is it faith or works? और हमेशा हमारे पास ये प्रश्न रहता है कि विश्वास से या कार्य, is it faith or works? In James talks about it, right? It's faith and works. और याकूब इसके बारे में बताते हैं कि विश्वास और कार्य, it's important to have faith, और विश्वास होना जरूरी है, and then because we have faith, we do the work. और क्योंकि हमारे पास वो विश्वास है इसलिए हम वो कार्य करते हैं. This is the Old Testament. और ये पुराना नियम. God is faithful in keeping His promises. और परमेश्वर विश्वास योग्य है अपने वादे को पूरा करने में. But your heart also be devoted to do what He has said to you. लेकिन तुम्हारा भी हृदय उसकी ओर समर्पित रहे कि उसने जो कहा है करने के लिए. Okay, so let's pray. प्रार्थना करें. Father, we thank you. पिता धन्यवाद करते हैं. We thank you, God, that you are a God who keeps His word. धन्यवाद प्रभु कि आप वो प्रभु हैं जो अपना वचन रखते हैं. And not one word of your promise ever fails. और एक भी वचन प्रभु आपका फेल नहीं होता, नाकाम नहीं होता. Never has. कभी नहीं ऐसे हुआ है. Never will be. और ऐसा कभी आगे होगा. Thank God. धन्यवाद प्रभु. That we can trust your word. कि हम आपके वचन पर भरोसा कर सकते हैं. We can trust your promise. आपके वादे पर भरोसा कर सकते हैं. Because you will never fail. क्योंकि आप कभी नाकामयाब नहीं. You will never change. आप कभी बदलेंगे नहीं. You will never take back your promise. और आपके वचन को आप वापस नहीं. We can hang on to every word of your promise. और आपके वादे का हर एक वचन हम पकड़ के रख सकते हैं प्रभु. You are not man that you can lie. और आप मनुष्य नहीं हैं कि जो आप झूठ बोले. Promises are true. आपके वादे प्रभु सच्चे हैं. Always. हमेशा. Help us tonight. हमें मदद करें. As we think of this theme. जैसे हम इस के बारे में सोचते हैं प्रभु. The promise. इस वादे के बारे. Help us tonight. हमें मदद करें प्रभु. In Jesus name. यीशु के नाम से. Amen. Amen. Thinking, what's the verse that we should have as a New Year resolution? और मैं सोच रहा था कि नए साल में कौन सा वो वचन है जो हम resolution के तरह. I thought of Romans 12. और रोमियो के 12वें अध्याय के बारे में सोच. Verse 1.
पहली पंक्ति and two और दूसरी पंक्ति this is not the message ये संदेश नहीं है but this is the verse that I was thinking of लेकिन इन वचनों के बारे में मैं सोच रहा हूँ like what is the gift best gift we can give to God this year कि सबसे अच्छा तोहफा क्या है जो हम परमेश्वर को दे सकते हैं we make resolutions saying this is what I will do this is what I will not do और हम निर्णय लेते हैं कि ये मैं करूँगा ये मैं नहीं करूँगा how about making a resolution for God और परमेश्वर के लिए हम ये रेजोल्यूशन बनाए तो अच्छा होगा कि ये मैं करूंगा एंड दिस इज द वर्स दैट वाज कमिंग टू माय माइंड और ये वचन आ रहा था मन में आई अर्ज यू 12 रोमियो चैप्टर 12 वर्स 1 एंड 2 और रोमियो का 12 1 और 2 आई अर्ज यू देयरफॉर ब्रदर और मैं विनती करता हूं तुमसे बाय द मर्सीज ऑफ गॉड कि परमेश्वर की करुणा से प्रेजेंट योर बॉडीज अ लिविंग एंड होली सैक्रिफाइस एक्सेप्टेबल टू गॉड व्हिच इज your spiritual service or worship. कि अपने शरीर को परमेश्वर की ओर एक जीवित बलिदान करके दो This is your spiritual service or worship. ताकि तुम्हारे आत्मिक सेवा का तुम्हारी आत्मिक सेवा है उसकी आराधना करने के लिए And I thought maybe this is our gift this is my gift and I can say gift to the Lord और ये शायद मेरा तोहफा है जो मैं परमेश्वर को दे सकता हूं When we think of the scriptures और जब हम वचनों के बारे में सोचते हैं inspired word of God परमेश्वर का प्रेरित वचन Nothing is there is no error in the Bible और उसमें कोई भी गलती नहीं है बाइबल में There is history और इतिहास है poetry और कविता है proverbs और proverbs है वचन है whole curriculum the whole school curriculum is in one book और पूरे मानव स्कूल का करिकुलम एक ही किताब में है but also the heart of God लेकिन परमेश्वर का हृदय भी है but also it is known as the book of promises लेकिन उसे वादे का पुस्तक भी कहा जाता है It's a book of promises, but not man's promises, God's promises. और परमेश्वर के जो वादे हैं मनुष्य के नहीं. A man called Russell Carter. और रसल कार्टर नाम का एक व्यक्ति. In 1849. और 1849 में. He was a very famous athlete. वो एक बहुत ही अच्छा एथलीट था. Very good student. और एक अच्छा विद्यार्थी था. Multi-talented, he had many talents. और बहुत सारे उसके गुण थे. He was also ordained as the pastor of a Methodist church. और मेथोडिस्ट चर्च के वो पास्टर भी थे. Musician. और गीतकार थे. He used to write songs. गीत लिखते थे. He also earned a medical degree. और वो एक डॉक्टर भी थे मतलब. So many talents. You know. और बहुत से उनके गुण थे. And at age 30. और 30 साल की उम्र में. He had a severe heart problem. और उनको एक हृदय की तकलीफ हुई. And doctor said we cannot do anything. और डॉक्टर ने कहा कि हम कुछ नहीं कर पाए दिस इज लाइक दैट्स इट दैट देयर इज नो सॉल्यूशन फॉर दिस सिकनेस इसका कोई इलाज नहीं है ये बीमारी का एंड रसल हिमसेल्फ बीइंग अ क्रिश्चियन और रसल वो एक मसीही था ही बिगन टू क्लेम द प्रॉमिसेस ऑफ गॉड ही बिगन टू स्टडी द वर्ड और वो वचन को पढ़ने लगा और परमेश्वर के वादों को पढ़ने लगा ही हैड अ ग्रेट डिजायर नाउ और एक बहुत ही अच्छा एक इच्छा जागी उसके एंड यू नो ही वुड स्टडी द प्रॉमिसेस ऑफ गॉड और परमेश्वर के वचन को वो पढ़ता था और विश्वास करता था and he found that his walk with God was getting even deeper he was enjoying the walk with God and thinking less of his illness और उसे तब पता चला कि उसकी जो चाल है परमेश्वर के साथ वो गहरी हो रही थी और उसे बहुत आनंद मिला and one of the days in the morning as he was studying the promises और एक दिन जब वो सुबह उस वादों को पढ़ रहा था he made this prayer उन्होंने ये प्रार्थना he said lord if you find it right to heal me or not और उसने ये कहा कि परमेश्वर अगर तुम्हें ये सही लगे कि मुझे चंगाई मिले या ना और इफ यू डोंट हील मी या फिर आप मुझे चंगाई माय लाइफ इज फुली योर्स मेरा जीवन पूरा आपका है एंड आई एम गोइंग टू स्टैंड ऑन योर प्रॉमिसेस और मैं आपके वचनों पर खड़ा रहूंगा ही बिकेम द ऑथर ऑफ द सॉन्ग ऑफ द हिम स्टैंडिंग ऑन द प्रॉमिसेस ऑफ गॉड और उन्होंने ये गीत लिखा स्टैंडिंग ऑन द प्रॉमिसेस परमेश्वर के वचन आफ्टर राइटिंग द सॉन्ग और वो गीत लिखने के बाद his health began to improve और उनकी तबीयत ठीक होने लगी and this man went on to live to the age of 79 और 79 की उम्र तक वो जिए थे and when you look at when I read that story when if you know that song अगर आप वो गीत जानते हो then you realize where is that coming and then you realize this condition this man wrote this song कि इस अवस्था में ये व्यक्ति ने ये गीत लिखा था And I like what he prayed. और मुझे ये बहुत पसंद है उन्होंने जो प्रार्थना की understood the heart of God. और मैं
समझता हूँ कि उन्होंने परमेश्वर के हृदय को समझा और यू डोंट हील मी परमेश्वर अगर तुम मुझे चंगाई दो या ना दो लाइक वी नो दैट दिस इज द हार्ट ऑफ गॉड दैट समटाइम्स देयर इज टाइम्स व्हेन गॉड हील्स समटाइम्स गॉड डज नॉट हील और हम जानते हैं परमेश्वर का हृदय है कई बार चंगाई मिलती है कई बार नहीं मिलती समटाइम्स ही टेक्स चिल्ड्रन होम अर्ली कई बार वो अपने बच्चों को घर जल्दी ले जाते हैं एंड देयर देयर इज नो सिकनेस और वहां पर बीमारी नहीं देयर इज इटरनल लाइफ अनंत काल का जीवन दैट्स आल्सो अ प्रॉमिस वो भी एक वादा है रिमेंबर जॉन चैप्टर 14 वर्स 1 ही मेड द प्रॉमिस यूहन्ना 14 उन्होंने वो वचन दिया मैं जा रहा हूं तुम्हारे लिए एक जगह तैयार करने इट ऑल डिपेंड्स अपॉन द प्लान दैट गॉड हैज फॉर ईच वन ऑफ अस और हम में से हर एक के लिए जो योजना है परमेश्वर की उस पर निर्भर है बट द थिंग दैट आई लव्ड इज दैट ही बिगन टू अंडरस्टैंड द प्रॉमिसेस ऑफ गॉड और जो चीज मुझे पसंद है कि उसने परमेश्वर के वादे को समझा ही न्यू व्हाट द प्रॉमिसेस ऑफ गॉड मीन्ट वो जानते थे परमेश्वर के वादे का अर्थ क्या है ही न्यू दैट ही कुड डिपेंड अपॉन देम एट एनी टाइम और वो ये भी जानते थे किसी भी समय वो उस पर निर्भर रह सकते मेनी टाइम्स वी रीड द स्क्रिप्चर्स वी नो देयर आर प्रॉमिसेस और कई बार हम वचनों को पढ़ते हैं और जानते हैं कि वादे हैं वहां पर व्हेन द प्रॉमिस बिकम्स पर्सनल वी राइट इट डाउन एंड वी लुक एट इट मेनी टाइम्स इट एनकरेजेस अस जब वो वादा व्यक्तिगत बनता है तो हम उसे लिखते हैं और पढ़ते हैं बहुत बार हमें प्रोत्साहन मिलता है उससे एंड वंस समटाइम्स द प्रॉब्लम्स ओवर देन वी फॉरगेट दैट वर्स और जब परेशानी खत्म हो जाती है तब हम वो वचन को भूल जाते हैं But this God is saying that He wants His children to do what that song says: stand on the promises of God. That's our life. और परमेश्वर चाहते हैं अपने बच्चे कि उनके बच्चे उस वचन को समझे और उस पर खड़े रहे उन वादों पर. In 1 Kings 8. और पहले राजा 8 में. God said that David wanted to build a house for God. और दाऊद परमेश्वर के लिए एक घर बांधना चाहते थे. But God says not you, but your son. परमेश्वर उनसे कहते हैं तुम नहीं लेकिन तुम्हारा पुत्र करे एंड सो सोलोमन बिल्ड्स द हाउस और सुलेमान वो मंदिर बनाते हैं इट्स अ ग्लोरियस टेंपल और बहुत ही अद्भुत होता है बहुत सुंदर एंड इट सेज इन चैप्टर 8 दैट व्हेन द प्रेजेंस ऑफ गॉड केम इनटू द टेंपल दे कुड नॉट इवन स्पीक और आठवें वचन में कहता जब परमेश्वर की उपस्थिति उस मंदिर में आती थी वो बोल भी नहीं पाते इन चैप्टर 9 और नौवें अध्याय में इट सेज गॉड अपीयर्ड टू सोलोमन द सेकंड टाइम और कहते हैं परमेश्वर दूसरी बार सुलेमान पहला राजा 9 दूसरी बार परमेश्वर सुलेमान को दर्शन दिए आई स्पोक अबाउट 1 किंग्स चैप्टर 8 वर्स 54 टू 61 बट आल्सो चैप्टर 9 वर्स 1 टू 9 आर आल्सो इंपॉर्टेंट और पहला राजा 9 एक से 9 को भी आप ऐड कर लेना ये पंक्तियां भी हमारे लिए जरूरी है सो ही अपीयर्स और वो प्रकट होते हैं वी रिमेंबर द फर्स्ट टाइम दैट गॉड अपीयर्ड टू सोलोमन इन गिबियन और गिडियन में परमेश्वर पहली बार सुलेमान को दर्शन दिया था एंड सुलेमान रिमेंबर ही आस्क्ड फॉर विजडम और सुलेमान ने परमेश्वर से बुद्धिमत्ता मांगी थी इज इट अ गुड प्रेयर क्या ये अच्छी प्रार्थना है गॉड गिव मी विजडम कि परमेश्वर मुझे बुद्धिमत्ता दे बट देयर इज अ लिटिल बिट ऑफ अ प्रॉब्लम इन दैट प्रेयर लेकिन एक छोटी सी समस्या है उस प्रार्थना इफ यू रीड इट केयरफुली अगर आप ध्यान से पढ़ें इन 1 किंग्स चैप्टर 3 पहला राजा 3 ही सेज वो कहता है गिव मी विजडम मुझे बुद्धिमत्ता दे दैट आई कैन रूल योर पीपल वेल कि मैं आपके लोगों पर ठीक से राज कर पाऊं व्हाट वाज द प्रॉब्लम और वहां पर समस्या क्या थी ही नेवर आस्क्ड विजडम फॉर हिज ओन लाइफ उसने खुद के जीवन के लिए बुद्धिमत्ता नहीं मांगी ही आस्क्ड विजडम हाउ टू लीड अदर्स दूसरों की अगुवाई कैसे करे उसके लिए उसने बुद्धिमत्ता मांगी और फिर आप जानते हैं उसके जीवन ही हैड विजडम टू रूल द पीपल और लोगों का ध्यान रखने के लिए उनके पास बुद्धिमत्ता थी बट इन हिज ओन लाइफ लेकिन खुद के जीवन में इन एक्लेसियास्टिस इज राइट एवरीथिंग इज वैनिटी और एक्लेसियास्टिस में कहता है सबोपदेशक में कहता है कि हर चीज व्यर्थ है हाउ अबाउट आस्किंग गॉड फॉर विजडम फॉर माय लाइफ फर्स्ट और परमेश्वर से अपने जीवन के लिए बुद्धिमत्ता लाइक आई लॉर्ड आई वांट विजडम हाउ टू रन माय ओन लाइफ कि परमेश्वर मुझे बुद्धिमत्ता चाहिए मेरे खुद के जीवन को जीने के लिए मेरे विवाह के लिए माय किड्स बच्चों के लिए माय होम घर के लिए माय चर्च मेरे कलीसिया के लिए यू नो दैट्स हाउ वी प्रोग्रेस और वैसे ही हम बढ़ते हैं हाउ एंड सोलोमन इज आस्क्ड फॉर विजडम फॉर द मिनिस्ट्री इन अ वे बट नॉट फॉर हिमसेल्फ और सुलेमान ने सेवकाई के लिए बुद्धिमत्ता मांगी लेकिन खुद के लिए नहीं एंड आई लव दिस स्टेटमेंट और मुझे ये पंक्ति पसंद है योर पर्सनल वॉक विद गॉड इज मोर इंपॉर्टेंट देन हाउ मच वर्क यू डू और आपकी व्यक्तिगत चाल जो है परमेश्वर के साथ वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है मोर इंपॉर्टेंट देन एनी अदर वर्क यू डू और हर एक कार्य जो आप करते हो उससे कई ज्यादा महत्वपूर्ण है इफ योर वॉक विद गॉड इज गुड एवरीथिंग एल्स यू विल सी एन ओवरफ्लो ऑफ गॉड इन दैट वर्क और अगर आपकी चाल परमेश्वर के साथ अच्छी है तो आप जो कुछ करते हैं उसमें आप उसका
उसकी झलक देखो never compromise your walk with God और आपकी चाल परमेश्वर के साथ उसे कभी भी पीछे मत छोड़ begins to pray and he says thank you God सुलेमान प्रार्थना करता है कहता है धन्यवाद प्रभु and he begins to tell God और कहता है the promises that you gave are being fulfilled now कि जो आपने वादा किया था वो अब पूरा हो रहा है where is he linking it to और वो कहां इसे जोड़ रहा है and we'll come to that in a minute और एक क्षण में आएंगे but this is what he is saying लेकिन वो ये कहता है Lord परमेश्वर this is who you are आप ये व्यक्ति हो and God appears to him in chapter 9 और 9वें अध्याय में परमेश्वर उसे दर्शन देते हैं and he reminds Solomon और उसे याद दिलाते हैं to remind the congregation कि वो लोगों को याद दिलाए that they have to be obedient and follow God कि उन्हें आज्ञा माननी है और परमेश्वर के पीछे चलना है why does he say that और वो ऐसा क्यों कहते हैं when this celebration was happening it was happening for 2 weeks और जब वहां पर आनंद मनाया जा रहा था 2 हफ्तों के लिए चला was dedicated there was a festival of 2 weeks और जब उस मंदिर को परमेश्वर को सौंपा गया तो 2 हफ्ते तक उधर आनंद मनाया गया you see that in chapter 8 verse 65 you see that and what happens in the first week there were sacrifices and all those things going on और पहले हफ्ते में बलिदान हुए और वो सारी चीजें हुई in the second week और दूसरे सप्ताह people went back to their homes and they rejoiced लोग अपने घरों में गए और आनंद मनाया third week और तीसरे सप्ताह they forgot what happened in the first week वो भूल गए पहले हफ्ते में क्या हुआ था I was thinking और मैं सोच रहा था January 1st और जनवरी के पहली तारीख we have plans हमारे कुछ प्लान होते हैं second week comes और दूसरा सप्ताह आता है we are beginning to enjoy them हम उनका आनंद मनाते what happens in the third week और तीसरे सप्ताह में क्या होता है what happens in December और दिसंबर में क्या होता है we make promises sometimes और हम कुछ वादे करते हैं कई बार it easily begins to slip और आसानी से वो छूटने लगते हैं but God begins to tell Solomon लेकिन परमेश्वर सुलेमान से कहता है I will remain faithful मैं विश्वास योग्य रहूंगा but you लेकिन तुम remind the people लोगों को याद दिलाओ that they have a part कि उनका भी एक हिस्सा है in the old testament पुराने नियम में if you did something अगर तुमने कुछ किया the law said you do this and this is the result और नियम कहता कि तुम कुछ करो और उसका परिणाम ये होगा and that's faith and works और वो विश्वास और कार्य है you have faith आपके पास विश्वास है therefore you do something और इसीलिए आप कार्य करते हैं you don't work so that you can get faith you have faith that's why you do a work और आप कार्य करके करोगे कि आपको विश्वास मिले ऐसे नहीं होता आपका विश्वास है फिर आप कार्य करते हैं you should thank God for his faithfulness और वो परमेश्वर के उनकी विश्वास योग्यता के लिए धन्यवाद करते हैं God reminds him again and again लेकिन परमेश्वर उन्हें दोबारा याद दिलाते हैं remember याद करो remember not to walk away from God याद रखो कि परमेश्वर से दूर मत जाओ never walk away from God परमेश्वर की ओर से दूर मत जाओ and we for a little while और कुछ समय I'll explain what a promise is मैं बताता हूं एक वादा क्या है what are the types of promises और कितने प्रकार के वादे हैं how do we live on these promises और इन पर हम कैसे जिए initially what is a promise actually और एक वादा क्या होता है in the Hebrew old testament और पुराने नियम में इब्रानी में there is no like specific word एक ऐसा शब्द नहीं है वादे के लिए but there is like it's a word dabar which means someone spoke और एक ऐसा शब्द है दाबार इसका अर्थ यह है कि कोई किसी ने कुछ बोला है but in the new testament लेकिन नए नियम में is the greek word epangelia और यूनानी शब्द है epangelia which means जिसका अर्थ यह है to announce अनाउंस करना घोषणा करना like we did the announcement जैसे हमने एक अनाउंसमेंट की थी God does the announcement परमेश्वर घोषणा करते हैं but this announcement that he makes लेकिन ये जो घोषणा वो करते हैं it's not after any negotiation like बातचीत करने के बाद वो घोषणा नहीं करते he makes an announcement वो घोषणा करते हैं he doesn't discuss with anyone वो किसी से इस he doesn't take advice from anyone एडवाइस नहीं लेते he says the word वो वचन कहते हैं he announces it और वो बोलते हैं he proclaims it और उसे घोषित करते to the believer विश्वासी के लिए it is to be considered as a grace gift ये एक अनुग्रह का तोहफा है that is graciously given by God ये एक ऐसा तोहफा है जो परमेश्वर ने अनुग्रह से so every promise is actually a gift that is graciously given by God because God did not negotiate with us और हर एक वादा जो दिया गया है परमेश्वर की ओर से वो एक अनुग्रह का तोहफा है and this promise goes ahead of time और ये समय से भी आगे जाता है ये गॉड गिव्स यू अ प्रॉमिस तो अगर परमेश्वर आपको एक वादा देते हैं गॉड गिव अ प्रॉमिस टू समवन दैट माय ग्रेस इज सफिशिएंट फॉर यू एग्जांपल एक उदाहरण के तौर पे परमेश्वर अगर किसी व्यक्ति को वादा देते हैं कि मेरा अनुग्रह तेरे लिए काफी है
शायद वो व्यक्ति परेशानी में हो। And you read the Bible and you get this verse, my grace is sufficient for you. बाइबल पढ़ता है और ये वचन उसे मिलता है कि मेरा अनुग्रह काफी है तेरे। That promise is gone till you endure the problem and come out of it. Till that time, the grace is sufficient for you. और वो वादा तब तक के लिए काफी होता है जब उस परीक्षा से गुजर कर वो बाहर नहीं आता। So God makes the announcement. He speaks that personal rhema to you. The promise is given to you. और वो वचन, वो वादा आपको दिया गया है, वो रेमा दिया गया है। समय से पहले, ahead of time, समय से पहले, so that it will help you, ताकि वो आपकी मदद करे, which means, जिसका अर्थ ये है, that when you reach that point in the future, कि जब उस क्षण पर आप पहुँचे भविष्य में, you will realize, आप जानोगे, this was God's appointed time here, कि परमेश्वर का समय यहाँ था, he promised me there, उन्होंने पिछले बार मुझे वादा किया था। But now he is fulfilling it. लेकिन अब उन्होंने उसे पूरा किया। But God proclaimed it way before. लेकिन परमेश्वर ने बहुत पहले उसे दर्शाया था। And through all of it. और उसमें हर एक चीज में से। He was fulfilling his promise. वो वादा पूरा कर रहे हैं। Now remember in that we said, I will never leave you nor forsake you. और हमने ये कहा था, मैं तुम्हें कभी छोड़ूंगा नहीं न त्यागूंगा। And this is a good example of the prophecy, the promise in the future. और भविष्य में ये जो वादा है उसका बहुत अच्छा उदाहरण है। Now we remember this promise in Hebrews 13. और इब्रानियों के 13 में उसे हम याद रखते हैं। I have said that I will never leave you nor forsake you. मैंने कहा है मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा ना त्यागूंगा। But when was this promise made? लेकिन ये वादा कब किया गया था? If you study the scriptures, you will find these promises from Genesis. और अगर आप वचनों को पढ़ें तो आपको आप देख पाएंगे कि उत्पत्ति से है ये वादा। This word has been told to actually Abraham. और ये अब्राहम से कहा गया है। Remember last week we said Genesis chapter 12. और उत्पत्ति 12 पिछले सप्ताह। I will bless you. मैं तुम्हें आशीष दूंगा। Then that word was given for Isaac. और फिर उसके बाद ये इसहाक को दिया गया। In Genesis 26. और उत्पत्ति 26 में। Then to Jacob in Genesis 28 when he's running away from. और उत्पत्ति 28 में याकूब को दिया गया। And back to Jacob in 31 when he's coming back to God. और 31 में फिर से याकूब को दिया गया जब वो परमेश्वर की ओर वापस आ गए। Then Genesis 46. और उत्पत्ति के 46 में। Before he's dying. उसकी मृत्यु से पहले। That God will be with his children. कि परमेश्वर उसके बच्चों के साथ रहेंगे। The promise goes to Moses in Exodus chapter 3. और निर्गमन 3 में ये वचन मूसा को दिया जाता है। Then in chapter 33. और 33वें अध्याय में फिर। Then Moses gives it to Joshua in Deuteronomy 31. और मूसा ये यहोशू को देते हैं व्यवस्था विवरण 31 में। God gives it to Joshua in Joshua chapter 1. और परमेश्वर यहोशू को देते हैं यहोशू के पहले अध्याय में। Then Gideon gets it in Judges chapter 6. और न्यायियों के 6 में गिदोन को ये दिया जाता है। Every generation the same promise I'm going to और हर एक युग में परमेश्वर उन वो वादे को पूरा करते हैं। When the nation rebels, Samuel is given that word by God to encourage him. और जब वो राज्य परमेश्वर के विरुद्ध जाता है तो सैमुअल को ये दिया जाता है वादा। In 1 Samuel 22. पहले शमूएल 22 में। David lived with that promise all through his life. और दाऊद उस वादे के साथ जिया अपने पूरी जिंदगी। Then he gives it to Solomon. और फिर वो सुलेमान को देता है। After the temple. उस मंदिर के बाद। When it becomes a divided nation. जब वो दो राज्य हो जाते हैं। Isaiah gives it to the nation. यशया उसे उस देश को देते हैं। You see how God is progressing here. देखिए परमेश्वर कैसे आगे बढ़ रहे हैं। He made the promise when? कब किया था उन्होंने? In Genesis. उत्पत्ति में। And Isaiah is telling the nation. और यशया राज्य को कह रहा है। You will go into captivity. और तुम बंदगी में जाओगे। But God will be with you. परमेश्वर तुम्हारे साथ रहेंगे। When the destruction happens. और जब विनाश होता है। Jeremiah is going to be preaching. यरमाया प्रचार करता है। In chapter 1, God tells Jeremiah that. और पहले अध्याय में यरमाया से परमेश्वर कहते हैं। That I am going to be with you even though the nation is destroyed. और चाहे वो राज्य नाश ही क्यों ना हो मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। In Matthew. मत्ती में। Emmanuel. Emmanuel. God is with us. परमेश्वर हमारे साथ है। At the cross. क्रूस पर। God is with us. परमेश्वर हमारे साथ है। Acts chapter 2. प्रेरितों का दूसरा अध्याय। Holy Spirit comes. पवित्र आत्मा। Indwells in us. हमारे अंदर है। To reveal what? क्या दर्शाने के लिए? That God is with us. कि परमेश्वर हमारे साथ है। Sorry, at the resurrection. और Matthew 28. मत्ती 28 में पुनरुत्थान के समय। I will be with you to the end of the age. युग के अंत तक मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। Hebrews 13. इब्रानियों के 13 में। Then also Revelations. लेकिन प्रकाशित वाक्य में भी। We will be with him forever. हम उसके साथ अनंत काल के लिए रहेंगे। और कभी छोड़ूंगा नहीं। You see his promise. आप देखिए उसके वादा। 4000 years ago. 4000 वर्ष पहले।
He's still fulfilling it. वो आज भी उसे पूरा कर रहा है. And he will in the future. और आगे भी वो पूरा करेगा. It's the proclamation. और ये घोषणा है. It's an announcement. ये घोषणा है. It's a gift graciously given by God. और एक तोहफा है जो अनुग्रह से परमेश्वर ने दिया है. So what are the types of promises? और किस प्रकार के वादे होते हैं? There are some promises. और कुछ ऐसे वादे होते हैं. Which are unconditional. जो बिना शर्त के होते हैं. And some promises. और कुछ वादे. Which are conditional. जो शर्त से बने. So we need to understand. तो हमें समझना है. Many times. और कई बार. Sometimes actually. और कुछ ऐसे समय है. Some people will say God did not keep His word. कि परमेश्वर ने अपना वादा नहीं रखा. God did not fulfill His promise. और परमेश्वर ने अपना वादा पूरा नहीं किया. That means. इसका अर्थ ये है. That sometimes we have not understood. कि हम नहीं समझ पाए. Because whatever God says, He will do it. क्योंकि जो कुछ परमेश्वर कहते हैं, वो कर. For example. उदाहरण के. Genesis chapter 9 verse 11 is a type of unconditional promise. और उत्पत्ति 9:11 में एक बिना शर्त का एक वादा है. I will establish my covenant with you, and there will never be a flood again on this earth. कि मैं अपना वादा तुम्हारे साथ निभाऊंगा, इस पृथ्वी पर कभी जल प्रलय नहीं आएगा. संसार का नाश नहीं करूंगा. It's an unconditional promise. और ये बिना शर्त का एक वादा है. But then there are also conditional promises. लेकिन एक वादे शर्त वाले भी कुछ वादे हैं. What does that mean? उसका अर्थ क्या है? God will do His part. कि परमेश्वर अपना कार्य करेंगे. You have to do your part. और तुम्हें तुम्हारा कार्य करना है. Matthew 6. मत्ती 6. Verse 33. 33वीं पंक्ति. Seek first the kingdom of God. परमेश्वर के राज्य को पहले खोजो. And all these things will be added to you. और ये सारी चीजें तुम्हें दी जाएंगी. I like the added to you part. और मुझे वो लेकिन परमेश्वर को खोजना मुझे परेशानी लगती है. But nothing is being added to me. लेकिन मुझे कुछ दिया नहीं जा रहा. It's because you're not seeking. उसका ये है ये इस वजह से क्योंकि आप खोज नहीं रहे. It's a conditional promise. ये एक शर्त है. Delight yourself in the Lord. परमेश्वर में आनंद मनाओ. Right? In Psalms 37 verse 4. और भजन संहिता 37:4 में. और वो आपके मार्गों को सीधा करे. But he is not making my path straight. लेकिन वो मेरे मार्गों को सीधा That's नहीं कर. Because you're not delighting in him. That's क्योंकि why. तुम उसमें आनंद नहीं मना रहे, इसीलिए. It's a conditional promise. और ये शर्त वाला. And this is where people get confused. और यहाँ पर लोग. The promise is there. गड़बड़ा जाते हैं. Promise वहीं पर है. The promise is there. वो वादा वहीं. But nothing is happening. लेकिन कुछ हो नहीं रहा. There is a part that we have to play. और एक कार्य है जो हमें भी करना. It's very important to understand what the promises of God are. और बहुत महत्वपूर्ण है यह समझना कि परमेश्वर का वादा क्या है. Proverbs 3. और नीति वचन 3. Verse 6. छठी पंक्ति. In all your ways. अपने हर एक मार्ग में. Acknowledge him. उसको acknowledge करो. And he will direct your path. और वो तुम्हारे मार्गों को सीधा. If I don't acknowledge him in all my ways. और अगर हर एक मार्ग में मैं how will he direct my path? उसे याद न करूं तो वो मेरे दिशा को मार्गों को कैसे दिखाएगा? So we need to understand. और हमें समझना है, जब आप वचनों को पढ़ते हैं, you understand these are certain things that God has given unconditionally, certain things God has given conditionally. कि कुछ चीजें परमेश्वर ने बिना शर्त की दी है और कुछ शर्त से है. No, it's a grace given promise. एक अनुग्रह से दिया गया वादा है. It's like a blank check. एक blank check की तरह. No, it's not. नहीं, ऐसा नहीं है. Some things. कुछ चीजें. Salvation. उद्धार. If I trust in Jesus. अगर मैं यीशु पे भरोसा करूं. Then I am saved. तो मैं विश्वास If तो I मैं don't उद्धार trust पाता Jesus, अगर मैं उस पर विश्वास ना करूं, I am not saved. तो मैं उद्धार नहीं पाता. If I want to go to heaven, अगर मैं स्वर्ग जाना चाहता हूं, I put my trust in Jesus. मुझे अपना भरोसा यीशु में रखना है. If I don't put my trust in Jesus, अगर मैं यीशु पे भरोसा ना करूं, obviously I'm not going to go. तो मैं नहीं जाऊंगा स्वर्ग. There's a part we have to play. एक ऐसा कार्य जो हमें करना है. एक व्यक्ति को विश्वास करना. And when the person believes, और जब वो विश्वास करता है, God fulfills his promise. तो परमेश्वर अपना वादा पूरा करता है. We fulfill our part. अगर हम अपना कार्य पूरा करें, God will do His part. परमेश्वर अपना कार्य पूरा करेंगे. It sounds unfair. और ये बहुत मानो unfair लगता है, सही नहीं लगता. Should mommy do all the work in the house? क्या मम्मी को सब कुछ करना चाहिए घर में? And I do nothing. और मैं कुछ नहीं करूं? हाँ या ना? हाँ सब करना चाहिए. Yes or no? No. Okay. You are the boss of company. अगर आप समझो एक कंपनी के बॉस हैं. You have 10 employees. आपके
आपके 10 कार्य करने वाले लोग हैं आपके अंदर 10 लोग हैं should you all do all the work or should they क्या आपको सब काम करना है या वो करेंगे मैं या वो अच्छा मम्मी का पूछा तो कोई बोला नहीं Sometimes some promises of God work that way. और परमेश्वर के कुछ वादे ऐसे होते हैं। We have a part to play. हमें अपना कार्य करना है। Remember 2 Chronicles 26? और दूसरा इतिहास 26। As long as Uzziah, 52 years he ruled over Jerusalem. और 52 साल उज़ाया ने यरूशलेम पर राज किया। As long what he was doing right in the sight of God, he prospered. और जब तक वो परमेश्वर की नजरों में अच्छा कार्य कर रहा था, वो बढ़ रहा था। Same way with our lives. और वैसे ही हमारा जीवन। We cannot live in sin. हम पाप में नहीं जी सकते। Because promises of grace. क्योंकि अनुग्रह के वादे हैं। And enjoy sin. और An expert God will say, okay, where sin abound, grace much more abound. Continue sinning. और जहाँ पर पाप है, अनुग्रह ज़्यादा है, ऐसे नहीं होता। What you sow, you will reap. कि जो तुम बोओगे, वो ही तुम काटोगे। Thirdly. और तीसरी बात। Some of God's promises were for specific people. और परमेश्वर के कुछ वादे कुछ लोगों के लिए। We see that in 2 Kings chapter 5. और दूसरा राजा 5 में हम देखते हैं। परमेश्वर ने कहा। To the little slave girl. उस छोटी लड़की को। To Naaman. नामन के हाँ। To be cured of leprosy. कि go to Elisha. कोर्ट से छुटकारा पाने के लिए एलिशा के पास जाओ। He said, go to Jordan and dip yourself 7 times. और उसने कहा, यार्दन नदी में जाके 7 बार डुबकी लगाओ। Now. अब। Not every leper went to Jordan. हर एक कोड़ी यर्दन की नदी में नहीं जाता। And they didn't go and dip 7 times. और 7 बार जाके वो डुबकी नहीं लगाता वहाँ। And so found the leprosy is gone. It was for Naaman specifically given through Elisha because it was received from God for a specific individual. और वो सिर्फ नामान के लिए था जो एलिशा के द्वारा परमेश्वर ने दिया था। You understanding this? क्या आप समझ रहे हैं? कुछ वादे कुछ लोगों के लिए खास तौर से सबके लिए नहीं है वो, है ना? अब लोगों के सारे वादे मेरे लिए हाँ, of course, I understand that part. But some are not. हाँ सारे वादे हैं लेकिन कुछ God told Abraham I'll give you a child and he waited till 90 so you don't have to wait till 90. और परमेश्वर ने अब्राहम से कहा मैं तुम्हें पुत्र दूंगा और वो I am walking by faith so I'll wait till 90 till I get a child. Bye. No, मैं विश्वास से चल रहा हूँ अब्राहम की तरह बनना चाहता हूँ 90 तक इंतजार करूंगा बच्चे पैदा करने के लिए बता 100 तक था उसकी बीवी 90 की थी स्पेसिफिक And now this is where it begins to get confusing for believers who never study the scriptures. और जो विश्वासी कभी परमेश्वर के वचन को पढ़ते नहीं यहाँ पर उनके लिए बहुत Someone receives a rhema and God promises them a specific verse for a specific situation and God ministers to them through that. They begin to think उसके लिए हुआ मेरे लिए भी same verse होना चाहिए. Doesn't work. God, you seek the promise that God has given for you. और आप उस वचन को उस वादे को खोजो जो परमेश्वर ने आपके लिए दिया है इस पुस्तक में बहुत है you seek him. आप उसे खोजो when you seek him, और जब आप उसे खोजोगे he will find you. वो आपको ढूंढेगा God will come searching for you. और परमेश्वर आपको खोजते हैं और वही दाऊद सुलेमान से कहता है अगर तुम उसे खोजो with a pure heart, एक शुद्ध मन के साथ right mind, सही मन all your heart, पूरे हृदय से he will find you. वो तुम्हें He will come and get you. वो आकर तुम्हें ढूंढेगा। And that's what he's saying. और वही ये कह रहा है। Some promises of a specific people. और कुछ वादे कुछ गिने चुने लोगों के लिए हैं। Some have already happened. कुछ पूरे हो चुके हैं। For example. उदाहरण के तौर पर। In the book of Isaiah. यशा की पुस्तक। Chapter 2. दूसरे अध्याय। Verse 4 is a promise of the future. एक भविष्य की का वादा है। That they, God will judge the nations. That is yet to happen. कि परमेश्वर उस राज्य को का न्याय करेगा वो But होने वाला है। But Isaiah 7:14 unto us a virgin will conceive that is in the past already happened. लेकिन यशा 7:14 में जो वचन है वो हो चुका है। So we have to look at the scriptures. तो हमें वचनों को देखना है इस बाइबल को। You are saying why are you saying so many things? और आप सोच रहे हो इतने सारी चीजें क्यों कह रहे हैं? Because this is where confusion comes. क्योंकि यहाँ पर है जहाँ कंफ्यूजन आता है गड़बड़ God and say God has not done this but the what the verse never means what it is saying और कई बार लोग परमेश्वर पर दोष लगा के कह सकते हैं कि परमेश्वर वादे पूरे नहीं करते a person actually a couple came to me many years ago और बहुत साल पहले एक जोड़ा मेरे पास आया था and they wanted to take a job और वो the lady wanted a job
और वो एक जॉब लेना चाहते थे and I told the lady this it will not work for you this is not the right place for you और वो स्त्री ने कहा कि मुझे ये कार्य करना है और मैंने कहा कि ये सही जगह नहीं है आपके लिए next week they came with a verse from Isaiah 31 which had no connection anything anywhere और अगले सप्ताह वो एक वचन लेके आया यशायाह 31 से जिसका उससे कोई भी संबंध नहीं था God is speaking to us कि परमेश्वर ने हमसे बात की है okay we trust God and you go ahead I said it doesn't make sense to me but if you have heard personally it's your responsibility उन्होंने कहा परमेश्वर पे परमेश्वर ने हमें ये वचन दिया हम आगे जा रहे हैं I'm not going to control you and say no this is what you have to do और मैंने उनसे कहा कोई नहीं आपको अगर परमेश्वर ने कहा तो आप आगे जाइए they left a good job उन्होंने एक अच्छा कार्य छोड़ा नए जॉब को पकड़ा within a year they had a problem और एक साल के अंदर उन्हें समस्या हुई because they were not adjusting there क्योंकि वहां पर उनको ठीक से काम नहीं कर पा रहे थे What was the problem? और समस्या क्या थी? They took the verse out of context for themselves. और उस वचन को उन्होंने गलत तरीके से अपने जीवन में आजमाया. Which had no connection to their situation. जो उनकी परिस्थिति के लिए बराबर नहीं था. It's a promise. और कहा कि एक वादा है. Be careful. ध्यान सावधान रहिए. I'll explain how you claim the promise. और मैं बताता हूँ कैसे आप उस वादे को पा सकते हैं. But here is the main thing. लेकिन What's the purpose of God to give you a promise? और परमेश्वर का उद्देश्य क्या है आपको एक वादा देने के लिए? To bless you. आपको आशीष देने Of course, that's the reason why he wants to do it. और वो आपको आशीष देना चाहते हैं इसी. How will he give it by a promise? और वो एक वादे से कैसे देंगे? He wants you to grow. वो चाहते हैं कि आप बढ़े. But you say. लेकिन आप कहते हो. If this promise is for me. अगर ये वादा मेरे लिए है. How do I claim this promise? तो मैं उसे कैसे कबूल करूँ? By faith. विश्वास से. That's the only way. वही एक मार्ग है. Hebrews 11 verse 33. और इब्रानियों के 11 और 33. Many बहुत सारे did not see the promises of God come through. उन्होंने परमेश्वर के वादे को पूरा होते नहीं देखा लेकिन कहता है वो विश्वास से subdued kingdoms और राज्य को दबाया obtained promises विश्वास वादे पाए stopped the mouth of lion और शेर के मुंह को बंद किया by faith विश्वास से when God gives a promise जब परमेश्वर एक वादा देते हैं receive it by faith आपको विश्वास से उसे ग्रहण करना है faith always remain the key और विश्वास ही है वो पूंजी When Abraham left his land, और जब अब्राहम ने अपनी अपनी जगह को छोड़ा, he got the promise. उसे वादा मिला. He experienced it because he walked by faith. और वो विश्वास से चले इसीलिए उसका अनुभव कर पाए. Moses met the Lord in a burning bush. और मूसा परमेश्वर से एक जलती झाड़ी में मिला. And he offered excuses. और उसने बहाने दिए. But when he exercised faith, लेकिन जब वो विश्वास से आगे बढ़ा, everything that God had said had come to pass. और जो कुछ परमेश्वर ने कहा उसने देखा कि वो पूरा हुआ Then how do I get faith? और मैं विश्वास कैसे पाऊं? By hearing the word. परमेश्वर का वचन सुन again and again. दोबारा And Paul would say that in Acts chapter 20 verse 32. और प्रेरितों के काम 20 और 32 में पौलुस कहते हैं I hand you over to God. He would say when he was leaving. तुम्हें परमेश्वर की ओर सौंपता हूँ And to the word of his grace. और उनके अनुग्रह के वचन That is able to build you up. कि वही है जो तुम्हें बढ़ाएगा And give you an inheritance amongst the saints. और परमेश्वर के संतों के साथ तुम्हें एक मिरास देगा. So the purpose of God is to bless. और परमेश्वर का कार्य आशीष देना. You receive it by faith. आप विश्वास से उसे ग्रहण करो. And then. और फिर. Have patience. धीरज रखो. Have patience. धीरज रखो. Because. क्योंकि. Some promises fulfilled quickly. कुछ वादे हैं जो जल्दी पूरे होते हैं. Some. कुछ वादे ऐसे हैं जिसको बहुत समय लगता है प्रार्थना और धीरज प्रार्थना और धीरज डोंट ट्राई टू फास्ट फॉरवर्ड टू गेट द प्रॉमिस और ज्यादा जल्दी जल्दी आगे बढ़ने की कोशिश मत करो फास्ट फॉरवर्ड उस वादे के लिए अब्राहम ने कोशिश की थी हगार के द्वारा शॉर्ट सर्किट और समस्या हुई Patience is needed. और धीरज की बहुत जरूरत That's how we obtain the promises. और वैसे ही हम परमेश्वर के वादे को पाते हैं विश्वास करते take it by faith, और विश्वास से लेते हैं patience. और फिर धैर्य धीरज रखते हैं And we encourage. और हम प्रोत्साहन This is how God works. कि परमेश्वर ऐसे ही कार्य करते हैं In the scriptures. और वचनों में Here are some of the great promises of God. यहाँ पर है परमेश्वर के कुछ अद्भुत वादे Now, if you understood this, this God promises, He proclaims. और परमेश्वर वादे देते हैं, वो उसे घोषित करते हैं,
अनुग्रह के वादे हैं। There are types of promise. कुछ प्रकार के वादे हैं। How do I claim the promise? और मैं कैसे उन वादों को अपने लिए मांगूं? Now we'll share a little bit about some of the promises of God that are for us. और परमेश्वर के कुछ वादे हैं जो हमारे लिए हैं। I think the first great promise that God gives to each one of the, in fact, the whole universe is salvation. और जो एक एकमात्र वादा है, promise. जो परमेश्वर इस पूरे संसार के लिए देते हैं, वो है उद्धार। यूहन्ना 3:16 That God gave His only Son. कि परमेश्वर ने अपना इकलौता पुत्र दिया। That whosoever believes in Him will never perish but have everlasting life. कि जो कोई इस पे विश्वास करे, उसका कभी नाश न हो, परंतु अनंत काल का जीवन पाए। This is for the whole universe. और ये पूरे संसार के लिए। This is an amazing promise. ये बहुत अद्भुत वादा है। God would say once. कि परमेश्वर एक बार कहेंगे। He said in Genesis 3:15 also the gospel. और उत्पत्ति 3:15 में भी उन्होंने उसे समझाया। But in John chapter 3:16 He gave that promise. लेकिन यूहन्ना 3:16 में उन्होंने वो दिया वचन। Whosoever believes. कि जो कोई विश्वास करेगा, वो कभी नाश न होगा, लेकिन अनंत काल का जीवन पाएगा। And to us believers, और हम विश्वासियों के लिए, 1 John 1:9 is very crucial. पहला यूहन्ना 1:9 बहुत महत्वपूर्ण है। If there is anything in our hearts, अगर हमारे हृदय में कुछ भी sin, है, कोई पाप है, and if we confess it, और अगर हम उसका अंगीकार करते हैं, and confess it doesn't mean God from last month to this month everything that I've done wrong, please forgive me. और उसका अर्थ यह है कि परमेश्वर से ये कहे कि परमेश्वर पिछले महीने से अब तक जो कुछ किया उसके लिए मुझे क्षमा करे। Blanket sin. जैसे मानो एक ब्लैंकेट डाल दिया। Blanket for confession. एक साथ सब कुछ बोल दिया। नहीं। Have short relations with the sin. और पाप के साथ छोटे हिसाब रखिए। तुरंत परमेश्वर से माफी मांगिए। तुरंत। And if we do. और अगर हम ऐसे करते हैं, God promising? परमेश्वर क्या वादा करते हैं? He is faithful and righteous to forgive us. कि वो विश्वास योग्य है और हमें cleanse us from all unrighteousness. और हमें हर एक बुरी चीज से शुद्ध करने, अधर्मिकता से बचाने के लिए संपूर्ण है। He is completely perfect. और वो पूरी तरह से Why would I want to short circuit? Why would I want problem in my relationship with God? और परमेश्वर के साथ मेरे संबंध में क्यों मैं परेशान हूँ? अगर मैं पाप करूं, Lord God, परमेश्वर के पास जाऊं, clear the record, और उस रिकॉर्ड को मैं शुद्ध करूं, और तुरंत उसके साथ संगति में आऊं वापस। Because if you keep sin in your heart, क्योंकि अगर आप पाप को अपने हृदय में रखोगे, you will not be able to hear what God is saying. आप परमेश्वर क्या कह रहे हैं ये सुन नहीं पाओगे। So cleanse it. इसीलिए उसे शुद्ध करो। This is a great promise of forgiveness. और ये बहुत ही अच्छा वचन है, वादा है क्षमा का। और अगर हम अंगीकार करें, Anyone confesses Jesus is Lord can go to heaven. और जो कोई ये अंगीकार करे कि यीशु परमेश्वर है, वो स्वर्ग जा सकता है। And if any believer, if he confess, then God is faithful to cleanse us. और अगर कोई विश्वासी ये कहे, तो परमेश्वर विश्वास योग्य है उसे शुद्ध करने के लिए। In our conscience. और हमारे मन में। Our विवेक। विवेक में। It can get damaged if we continue to live in sin. अगर हम पाप में जीते रहे तो हमारा विवेक परेशानी में आएगा। You will never hear grace words. और हम अनुग्रह के वचन को कभी सुन you नहीं पाएंगे। Always hear legalistic words. और हम सिर्फ रूढ़िवादी शब्द सुन पाएंगे, गलत। All those things come in if we are not confessing. अगर हम अंगीकार नहीं करते तो वो सारी गलत चीजें आएंगी। You will never understand the heart of God because the conscience is scarred. परमेश्वर का हृदय हम कभी समझ नहीं पाएंगे। Don't allow sin to have rule over your life. और पाप को अपने जीवन पर हावी मत होने देना। This promise, ये वादा, study it, उसे पढ़ो, and claim it. और उसे कबूल करो। ये परमेश्वर का वादा है। If we confess, अगर हम अंगीकार करते हैं, doesn't matter what the sin was, चाहे कुछ भी हो वो पाप, it doesn't matter, उसका कोई whatever the sin was, मतलब नहीं, कुछ भी हो वो पाप, if we confess, अगर हम अंगीकार करें, then God is faithful, तो परमेश्वर विश्वास योग्य है, cleanse us, और वो हमें शुद्ध करेगा। और हमें क्षमा करेगा और हमें शुद्ध करेगा और हमें शुद्ध करेगा और कुछ भी यादगार नहीं रहेगा। और ये एक बहुत अद्भुत वादा है। दूसरा, I was thinking, मैं सोच रहा था that the promise that God has given, और जो वादा परमेश्वर ने दिया है, it's about his presence, वो उसकी उपस्थिति का है, that I will be with you, कि मैं तुम्हारे साथ to the end of the age, इस युग के अंत तक। Matthew 28:20 Matthew 28:20 And this is the promise not only of His presence, the Holy Spirit lives in us, so of course the presence of God is in us. हाँ, पवित्र आत्मा हमारे अंदर जीता है, इसलिए परमेश्वर की उपस्थिति हमारे अंदर है। But when He talks about His presence, लेकिन जब उसकी उपस्थिति की हम बात करते हैं, He is talking about every aspect. वो हर एक aspect के बारे में बात कर रहे हैं। If you have tough times,
अगर कठिन समय है God's presence is with you. परमेश्वर की उपस्थिति आपके साथ If you are lonely, अगर आप अकेले महसूस कर रहे हो God's presence is with you. परमेश्वर की उपस्थिति आपके साथ है अगर डर है God's presence is with you. परमेश्वर की उपस्थिति आपके साथ He is reminding us. वो याद दिला रहा है Always He is with us. कि हमेशा वो हमारे साथ If you have been hurt, अगर आपको किसी ने चोट पहुंचाई है God's presence is with you. परमेश्वर की उपस्थिति आपके साथ है और उसकी उपस्थिति में joy, आनंद है there is healing, और चंगाई है there is comfort, और सांत्वना है दोस्ती है God speaks to us. और परमेश्वर हमसे बातें करते हैं वो हमें अकेला In नहीं Romans छोड़ते 8:28 he says he turns things around for our good and his glory और रोमियो 8:28 में कहता है कि वो चीजें हमारे अच्छाई के लिए करता है और उसकी महिमा के लिए In these tough times, और इस कठिन समय में we remember the promises of God. हम परमेश्वर के वादे को याद yes, करते हैं he is going to be with us. कि हाँ वो हमारे साथ रहे But also, लेकिन he will do Romans 8:28 वो रोमियो 8:28 भी करेगा मार्क चैप्टर 4 वर्स 35 यू नो दैट और मार्कुस 4 और 35 लेट्स गो टू द अदर साइड कि हम दूसरे ओर जाएं लेट्स गो टू द अदर साइड हम दूसरी ओर जाएं बट व्हेन द स्टॉर्म केम लेकिन जब वो तूफान आया हु फॉरगॉट द प्रॉमिस कौन भूल गया वो वादे को शिष्य भूल गए इट्स लाइक अस और वो हमारी तरह है एंड गॉड सेज बट आई एम विद यू और परमेश्वर कहते हैं मैं तुम्हारे साथ हूं जीसस वाज इन द बोट यीशु मसीह उस नाव में थे दे थॉट ही इज स्लीपिंग उन्होंने सोचा कि वो सो But रहे हैं लेकिन वो सो नहीं रहे And he, sometimes we say, feel that way. और कई बार हमें ऐसा लगता And है maybe God, what is happening in my life and it seems like God is sleeping. और जो हमारे जीवन में हो रहा है ऐसे लग रहा है परमेश्वर सो रहे But he is not sleeping. लेकिन वो नहीं सो रहे what was his promise? उसका वादा क्या था we will go to the other side. हम दूसरी ओर जाएंगे he said, he didn't say, we may go to the other side. उन्होंने ये नहीं कि हम शायद जाएंगे Or we may get stuck in the middle. या फिर हम बीच में ही अटक जाएंगे ऐसे नहीं कहा How many love exams? और कितनों को परीक्षाएं पसंद है? Bible college starts, you will begin to love it. और जब Bible college शुरू होगा तो आपको बहुत पसंद आएगा. Already 5 people decided we are not doing it now. But sometimes God does those things. और कई बार परमेश्वर ये चीजें करते हैं. In school we had unit test. और स्कूल में यूनिट टेस्ट होता था. Then mid term. और फिर मिड टर्म एग्जाम देन अगेन यूनिट टेस्ट फिर से यूनिट टेस्ट होता था देन फाइनल और फिर फाइनल एग्जाम टू मेजर एग्जाम्स आई हैड नो प्रॉब्लम और दो जो मेजर बड़ी परीक्षाएं थी मुझे कोई दिक्कत यूनिट टेस्ट वाज ऑलवेज अ प्रॉब्लम और जो यूनिट टेस्ट होती थी छोटी उसमें बहुत कठिनाई होती थी फाइंड ट्रबल इन स्मॉल थिंग्स और कई बार छोटी चीजों में हम परेशानी पाते हैं द डिसिपल्स नो जीसस इज देयर बट दे डोंट दे आर नॉट लुकिंग फॉर हिम इन अ वे They're occupied with the storm. और ये जानिए कि शिष्य जानते हैं यीशु मसीह वहीं थे लेकिन वो उसकी ओर देखते नहीं वो उस तूफान की ओर देखते हैं Sometimes, और कुछ ऐसा when समय you आता become है occupied with the circumstances, कि जब आप परिस्थिति से ज्यादा उलझ जाते हो and don't focus on God, और परमेश्वर पे ध्यान नहीं देते Sometimes people focus on circumstances for months and they don't focus on God. और कई बार परिस्थिति पर लोग महीनों ध्यान देते हैं लेकिन परमेश्वर पे नहीं and they lose valuable time, और वो समय को खोते हैं they miss the presence of God. परमेश्वर की उपस्थिति को खो देते हैं Victory is right there. और आपका विजय वहीं पर है is right there, वो वहीं पर है but we are looking at the circumstances. लेकिन हम परिस्थिति की ओर देखते हैं Remember what Jesus said to them? और जानते पर यीशु ने उनसे क्या कहा Why did you doubt? तुमने भरोसा क्यों नहीं किया? Why is your faith so little? और तुम्हारा विश्वास इतना कम क्यों है? We are smart. लेकिन हम बहुत बुद्धिमान हैं हम कहेंगे परमेश्वर आप ही ने कहा कि एक राई के दाने समान विश्वास अगर हो या बट द मस्टर्ड सीड डजंट रिमेन द मस्टर्ड सीड इट गोज इनटू द ग्राउंड एंड व्हेन इट ग्रोस इट डज नॉट इट ब्रिंग्स अदर मस्टर्ड सीड्स आउट और हां ऐसा नहीं लेकिन वो राई का बीज है जो जमीन में जाता है और पेड़ आता है दैट्स हाउ फेथ वर्क्स और वैसे ही विश्वास दैट्स व्हाई फॉर द प्रॉमिस टू बी ऑब्टेन्ड फेथ इज क्रूशियल और इसीलिए उस वादे को पाने के लिए उस आपका विश्वास बहुत महत्वपूर्ण है और इसे समझिए यू नो दिस इज हिज टाइमिंग और उसका ये समय है Never did God say that all your Christian life you will have no problem. और परमेश्वर ने ऐसे नहीं कहा कि तुम्हारे मसीह जीवन में तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी. But he said this. लेकिन ये कहा. If you do. अगर ऐसी तकलीफ आए. And when it happens. और जब वो होगी. I am with you. मैं तुम्हारे साथ हूँ. I am with you. मैं तुम्हारे साथ. It's not the absence of trouble, but it's the presence of God that is more important. और परेशानी
जब नहीं होती है ऐसा वो महत्वपूर्ण नहीं है लेकिन परमेश्वर की उपस्थिति महत्वपूर्ण है वो हमारे साथ है he is with us that is more important और वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है that's why this promise is crucial for us और इसीलिए वो वादा हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है the other promise he has the provision और दूसरा जो वादा है वो प्रोविजन का है फिलिपियंस चैप्टर 4 वर्स 19 और फिलिपियों का 4:19 माय गॉड anyone knows that verse but my god shall supply all my needs according to what's the first thing that comes to mind ye vachan jab hum padhte to pehli cheez kya hai jo man mein aati hai It's a very small understanding of the promise. और वो एक बहुत ही छोटी समझ है उस वादे की. बहुत छोटी समझ. It's the promise of provision. और परमेश्वर वो provision का वादा है. It means whatever you lack. उसका अर्थ ये है कि जो कुछ जिस चीज की कमी हो परमेश्वर उसे पूरा करेगा. According to His standard. उसकी जरूरत उसके. If it's a physical need. स्तर के हिसाब से If it's a physical need, अगर शारीरिक कुछ जरूरत he will supply according to his riches and glory. और उसके महिमा में जो If it's a mental need, महिमा से वो पूरा करेगा. You need peace, it will supply अगर आपको शांति की जरूरत है तो उसके स्तर के हिसाब से If वो it's an emotional आपको need, देगा. अगर भावनात्मक कुछ जरूरत he will supply according to his standard. तो उसके स्टैंडर्ड के हिसाब से वो देगा. Don't, this promise is not limited to money. और ये सिर्फ पैसों के लिए नहीं है ये वादा When I am lonely, जब मैं अकेला महसूस करता हूँ friend, और एक दोस्त की जरूरत है God will supply his friendship to me beyond what I can ask or think और परमेश्वर अपनी दोस्ती मुझे देगा उससे भी ज्यादा बढ़कर जो मैं right? सोचता हूँ वो एक ऐसा दोस्त है जो कभी हारता नहीं अगर मुझे सांत्वना चाहिए the promise of God comforts me परमेश्वर का वादा मुझे सांत्वना देता है उसकी महिमा के अनुसार you can have a heavy heart तुम्हारा एक भारी मन हो सकता you can have trouble परेशानी हो heaviness. सकती है बहुत ही कठिनाई महसूस हो सकती है और आपको एक वादा मिले and it's like as if nothing happened. और ऐसे लगेगा आपको मानो कुछ नहीं हुआ है He supplied according what you needed according to his riches. और उसने वो आपको दिया वचन आप उसकी जरूरत के हिसाब से उसकी महिमा के hold on to it. और जब आपको वो वादा मिलता some है उसे पकड़े रहें received, some of you need a promise, hold on to it. और किसी को वो वादा मिल चुका है और किसी को वादे की जरूरत है उसे पकड़े रहे and also another misunderstanding is that God does not this promise does not mean that he will you will ask for all the luxuries and then he will probably give it to you so God I want a Mercedes according to your riches और इस वादे का ऐसा भी नहीं है कि आपको जो चाहिए परमेश्वर मुझे Mercedes चाहिए तो परमेश्वर देगा BMW this model BMW चाहिए ये वाली नहीं this one maybe he will give it to you and then he will then he'll come to your mind this was useless shayad wo aapko de bhi de lekin aap tab janoge ki iska koi arth nahi was no use for me I didn't even need this ki mujhe iski zarurat bhi nahi thi but if when he gives it will be according to his standard lekin jab wo dega wo uske hisab se dega aapke manushya ke hisab se not human standards manushya ke hisab se he provides wo deta hai and so look out aur isliye dhyan rakho that promise उस वचन को for you वो आपके लिए and for me that this is how God provides कि परमेश्वर इसे ऐसा पूरा करता है the next promise that I was thinking of और अगला वादा जो is found in 1 Corinthians 10:13 वो पहला कुरिन्थियों 10:13 में है when temptations and trials come और जब लालसाएं आएंगी और परीक्षाएं आएंगी God will make a way परमेश्वर एक मार्ग बनाएगा God will make a way परमेश्वर एक मार्ग बनाएगा in the book of Jude verse 24 और यहूदा की पुस्तक 24 में God will guard you परमेश्वर तुम्हारी रक्षा करेगा so that you don't fall ताकि तुम गिरो ना so that you can be full of joy ताकि तुम पूरे आनंद से भरे रहो in his glorious presence उसकी महिमा भरी उपस्थिति में 1 Corinthians 10:13 is saying that when God opens a way for us जब परमेश्वर एक मार्ग खोलता है हमारे लिए temptation comes और जब लालसाएं आएंगी we don't fall into temptation हम लालसाओं में नहीं गिरते God will open up a door so that you can escape the temptation परमेश्वर एक द्वार खोलेगा ताकि आप वहां से जा सको what's a temptation और लालसा क्या है it's a way एक ऐसा मार्ग which is not designed by God जो परमेश्वर के द्वारा नहीं बनाया गया to fulfill actually God's work परमेश्वर की परमेश्वर का कार्य पूरा करना परमेश्वर का मकसद पूरा करना है लेकिन गलत तरीके से पूरा करने के लिए लालसा आती है
परीक्षा हमारी विश्वास को बढ़ाने के लिए आती है, बट लालसा इसलिए दी जाती है ताकि हम परमेश्वर का कार्य करें लेकिन गलत तरीके से. फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पे टॉकिंग अबाउट एग्जाम्स ऑल द टाइम, व्हेन वी गो इन द बिगिनिंग ऑफ द ईयर वी आर गिविंग एन एग्जाम, और जब हम परीक्षा लिखने जाते हैं एंड ऑल द चिट्स आर इन माय पॉकेट, और जेब में चिट भर के लेके जाते हैं कॉपी करने के लिए, किया नहीं है ऐसे बोल रहा हूं. And if the teacher catches you, cheating. और अगर टीचर तो कहते हैं कि तुम चीटिंग कर रहे हो, ये नहीं कर सकते. Temptation is that. लालसा वो होता है. Do what God is saying. वही करो जो परमेश्वर कह रहे हैं. But in a wrong way. लेकिन गलत तरीके से. And Paul is saying. और पौलुस कहते हैं. When this temptation comes. जब ये लालसाएं आएगी. Satan came to Eve, right? और शैतान हवा के पास आया. Eat the fruit. ये फल खाओ. Satan came to Jesus. और शैतान यीशु के पास आया. मेरे सामने झुको और मैं ये संसार के राज्य तुम्हें दूंगा. The kingdoms of the world are going to be given to him anyway. और संसार के राज्य यीशु को ही मिलने वाले हैं. But the devil is saying, if you bow before me, faster. लेकिन शैतान कहता है अगर मेरे सामने झुको तो मैं जल्दी दे दूंगा. 1 Corinthians 10:13. और पहला कुरिन्थियों 10:13. परमेश्वर मार्ग बनाएंगे. What did Jesus say to the enemy? और यीशु ने शैतान से क्या कहा? Go. जाओ. It is written. के वचन में लिखा गया. What's the way of escape? और वहाँ से भागने का तरीका क्या है? ये वचन. It is written. वचन. What लिखा is गया written? है. क्या लिखा है? Promises of God's deliverance are written. और परमेश्वर के वादे लिखे हैं. God's छुटकारा promise of deliverance is written. और परमेश्वर का वादा लिखा है हमें छुटकारा देने. God's promises are given for healing. और परमेश्वर के वादे दिए गए हैं चंगाई के लिए. God's promises are given for supplies. और परमेश्वर के वादे दिए गए हैं हमारी जरूरतें पूरी करने के लिए. He also says, और ये भी कहता है, grace in every situation. हर एक परिस्थिति में अनुग्रह मिलेगा. 2 Corinthians 12:9. और दूसरा कुरिन्थियों का 12:9 में, Not only is there is a way of escape, but God says, in every situation I give you my grace. एक ऐसा द्वार ही नहीं है जहां से हम भाग सकते हैं, लेकिन अनुग्रह भी है हर एक परिस्थिति के लिए. You will find grace in every situation. और हर एक परिस्थिति में तुम अनुग्रह पाओगे. Trials can come from any sides. और परेशानियां किसी भी दिशा से आ सकती हैं. You will have grace in every situation. लेकिन हर एक परिस्थिति में तुम्हें अनुग्रह मिलेगा. That's another promise. और वो एक और वादा है. That God will provide grace in every situation and it will be sufficient for me. कि हर एक परिस्थिति में परमेश्वर अनुग्रह देंगे और वो मेरे लिए काफी होगा. Then he also gives me promise of heaven. Of heaven. और वो मुझे स्वर्ग का भी एक वादा देते हैं. Death. मृत्यु. When we face death. और जब हम मृत्यु का सामना करते हैं. We don't have to worry. हमें परेशान होने की जरूरत नहीं. God has defeated death. क्योंकि परमेश्वर ने उस पर विजय पाई है. He has given us victory over death. उन्होंने हमें विजय दी है उस मृत्यु के ऊपर. And he assures us of his presence then in heaven. और वो हमें बतलाता है कि उसकी उपस्थिति है वहाँ पर स्वर्ग में. In Revelation 21:4. और प्रकाशित वाक्य 21:4 में हर एक आंसू पोंछ दिया जाएगा. John 14:1, और यूहन्ना 14:1, मैंने तुम्हारे लिए स्वर्ग में एक जगह बनाई है और मैं वहां जा रहा हूं तुम्हारे लिए एक जगह बनाने, so that we can come there. ताकि तुम वहां आ सको. The ones that we have loved, और जो जिससे हमने प्रेम किया है, जो जा चुके हैं, जो विश्वास में मर गए हैं, हमने उन्हें खो नहीं दिया है. Because of the promise of God, परमेश्वर के वादे की वजह से we will meet them again. हम उन्हें दोबारा मिलेंगे. That's the promise of God. और वो परमेश्वर का वादा है. This life is not the end. कि ये जीवन अंत नहीं है. And maybe some people have left us. और शायद कुछ लोग हमें छोड़ के जा चुके हैं. But we will meet them again. लेकिन हम फिर से उन्हें मिलेंगे. And that is the promise. और वो एक वादा है. That there is victory over death. कि मृत्यु पर विजय है. This world is not our home. और ये संसार हमारा घर नहीं है. God's here. God has prepared a place for us in heaven. परमेश्वर ने हमारे लिए जगह तैयार की है स्वर्ग में, और वही हमारा घर है. And that's where we will end up, all of us. और वहाँ पर ही हम जाएंगे. Remember the promise, he will never leave us nor forsake us. और वो वादा याद है, वो हमें कभी नहीं छोड़ेगा न त्यागेगा. You come here, I will never leave you nor forsake you. You are now in my house. तुम स्वर्ग में आओ, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा न त्यागूंगा, तुम अब मेरे घर में हो. These promises. और ये वादे. And I'm saying this to you. और मैं आपसे कह रहा हूँ. I don't know what God has promised you. मैं नहीं जानता परमेश्वर ने क्या वादा किया है. Whatever he has promised, he will fulfill. लेकिन तुम ये निश्चित तरह से जान लो कि जो कुछ उसने वादा किया वो पूरा करेगा. Because Titus 1:2, he is not a man that he can lie. क्योंकि 2 में कहता है कि वो एक मनुष्य नहीं है कि वो झूठ बोले. He is not a man that he can lie. वो एक मनुष्य नहीं है कि वो झूठ बोले.
और मनुष्य वादे रखते हैं they have good intentions अच्छे इरादे होते but हैं sometimes they can't fulfill a promise लेकिन कई बार वो पूरा नहीं कर sometimes सकते वादा they forget a promise कई बार वो भूल जाते हैं एक वादे sometimes they purposely forget a promise और कई बार वो जानबूझकर भूल जाते हैं sometimes they purposely forget and then they say oh I forgot और कई बार वो जानबूझकर भूलते हैं कहते हैं मैं तो भूल गया sometimes they don't have the ability to keep the promise और कई बार उनके पास वो somebody says I'll do this for you but you can't पूरा do करने it. का you know Somebody come and say, I can do this for you, but they don't have the capacity to do it. और कई बार लोग आके कह सकते हैं कि मैं तुम्हारे लिए ये सब करूँगा, लेकिन वो परिपूर्ण पूर्ण नहीं कर पाते। Here's a question. और ये प्रश्न है। Has anyone made a promise to you and then not kept it? क्या किसी ने आपसे एक वादा किया और पूरा नहीं किया? एक ही जन। Has anyone made a promise to you? क्या किसी ने आपसे कोई वादा किया हो? And broken it. और फिर उसे तोड़ दिया हो? What? Yes. Okay. Have you made a promise to anyone and then broken it? क्या आपने किसी से वादा किया और तोड़ दिया है? क्यों बोला ये? This is flesh. और यही शरीर है. We have good intentions. हमारे intention अच्छे होते हैं. नियत अच्छी है. But sometimes. लेकिन कई बार. It's outside of capacity. वो हमारे पहुंच के बाहर. क्षमता के बाहर है. Sometimes. कई बार we forget. हम भूल जाते हैं Sometimes. कई बार we lie. हम झूठ बोलते हैं to get favor. और अच्छाई किसी के नहीं नहीं ताकि हमें कुछ मिल सके हमें कुछ मिल सके we promise 100% करो खाली मेरा ये काम कर दे a man went a young boy went up to Santa Claus और एक छोटा बच्चा Santa Claus के पास गया he said are you Santa Claus और कहता है क्या तुम सांता क्लॉज हो? He said yes. वो व्यक्ति कहता है हाँ. You know I think you're a politician. कहता है नहीं मुझे लगता है तुम एक नेता हो. You always promise a lot but deliver nothing. तुम हमेशा वादे करते हो लेकिन देते कुछ नहीं हो. जो वादा करते हो. Now we see that right? और हम देखते हैं वो. Elections are won on promises. और इलेक्शन के समय बहुत सारे वादे किए जाते हैं बट मैन इज नॉट एबल टू डू इट लेकिन मनुष्य उसे पूर्ण नहीं कर पाता लाइज आर सेड इट प्रॉमिसेस झूठ बोले जाते हैं वादे दे आर नॉट एबल टू फुलफिल इट और वो उसे पूरा नहीं कर पाते व्हाट हैपेंस क्या होता है वी बिगिन नॉट टू ट्रस्ट प्रॉमिसेस और हम वादों पर भरोसा करना छोड़ देते हैं बट दैट्स नॉट द वे वी लिव लेकिन हम वैसे नहीं जीते एक मसीह के लिए बिल्कुल उल्टा है हम परमेश्वर पे भरोसा करते हैं उसके वचन के लिए क्योंकि परमेश्वर कभी झूठ नहीं बोलते परमेश्वर कभी नहीं बदलते गॉड इज ऑल पावरफुल परमेश्वर पूरे सामर्थ्यवान है एंड वंस ही सेज इट और जब एक बार वो कह देते हैं गिवन बिकॉज़ ऑफ हिज ग्रेस ही विल डू इट और उनके अनुग्रह की वजह से वो तोहफा दिया गया है और वो पूर्ण करेंगे आई डोंट नो अबाउट यू मैं आपके बारे में नहीं जानता लेकिन मैं ये कहूंगा गो टू गॉड परमेश्वर के पास जाओ और कहो परमेश्वर इस साल के for my personal spiritual life for my life मेरे आत्मिक व्यक्तिगत जीवन के लिए give me a verse मुझे एक वचन दे you think he's not going to answer that prayer क्या आपको लगता है वो उसका उत्तर नहीं देंगे ask god for my family give me a verse और परमेश्वर से मांगो प्रभु मेरे परिवार के लिए एक वचन दो एक कार्यस्थल के लिए वचन दो give me a verse मेरी सेवकाई के लिए वचन दो ask god for his promises he gives me परमेश्वर को मांगो उनके वादे he never said मिलते हैं उन्होंने ये नहीं कहा What does this Bible say? You have not because what? Bible क्या कहती है? तुम्हारे पास नहीं है क्योंकि तुम मांगते नहीं. And you ask. और आप मांगो. You ask amiss like Solomon. God give me wisdom to run my nation, but I don't have wisdom to rule my own life. और सुलेमान के जैसे मांगते हो इस कई बार हमने दो गलतियां करते हैं. पहले हम मांगते नहीं और अगर दूसरी गलती ये करते हैं मांगते हैं तो गलत चीजों के लिए मांगते हैं. सुलेमान ने क्या मांगा परमेश्वर मुझे बुद्धिमत्ता दे ताकि मैं तेरे कलीसिया को अच्छे से चला सकूं खुद के जीवन को चलाना तो सीख पहले 700 वाइव्स 700 पत्नियां वेयर इज विजडम इन दैट और उसमें बुद्धिमत्ता का व्हाट इफ यू हैड आस्क्ड गॉड गॉड गिव मी विजडम टू रन माय ओन लाइफ क्या होता अगर वो मांगता कि प्रभु मेरा जीवन चलाने के लिए मुझे बुद्धिमत्ता दे लेट्स से गॉड वांट टू से God, give me a verse, give me a promise for my life this year. और प्रभु मुझे एक वचन दे, मुझे एक वादा दे अपने जीवन के लिए इस साल. For my family. मेरे परिवार के लिए. For my situation. मेरी परिस्थिति के लिए. उससे मांगो. What will you live on? कि क्या चीज़ है जो जिस पर तुम जियोगे?
तुम किस चीज पर जी सकते हो? And I'm reminded of that song again. और मुझे ये गीत याद आ रहा है. Standing on the promises of God. Standing on the promises, परमेश्वर के वचन पे खड़े रहना. You know, there was a pastor Charles Allen. और एक पास्टर थे चार्ल्स एलन. First Methodist United Church in Houston, Texas. और ह्यूस्टन टेक्सास जगह पर First Methodist Church था उसके पास्टर. And there was a young soldier. और वहाँ पर एक युवक था जो सैनिक था. And he was watching the service on TV. और टीवी पर वो सभा देख रहा था. Because he could not come to church. क्योंकि वो कलीसिया नहीं आ पा रहा था. In the war. और जंग में. He stepped on a mine. वो एक माइन पर एक बम पर उसका पैर पड़ गया. Exploded and both his legs were lost. He lost both his legs. और वो माइन फटी और उसके दोनों पैर चले गए. And he wrote to the pastor. और उसने पास्टर को लिखा. When he sang this song. जब उन्होंने ये गीत गाया. He said, "I lost my legs in the war." और कहता है मैंने अपने दोनों पैरों को खो दिया उस जंग में. But now. लेकिन अब. The only thing I stand on is his promises. वो सिर्फ वही चीज जो उस पे मैं खड़ा हूँ वो है परमेश्वर के वादे. Stand on the promises. और उस वादे पर खड़े रहो. परमेश्वर से मांगो उन वादों को. You know Joseph मसीह. आप जोसेफ मसीह को जानते हैं. In his pocket there's always promise verses. और उनकी जेब में हमेशा वादे के वचन होते हैं. जहाँ कहीं वो जाते हैं वो वचन बांटते हैं, वादे हैं. What's he doing? वो क्या कर रहे हैं? I thought of it. और मैंने सोचा इसके बारे में. My life changed because these promises carried me through in every phase of my life. वो कहते हैं मेरा जीवन बदल गया क्योंकि ये वचन मुझे हर एक परिस्थिति से लेकर गए आगे. Today he was giving outside the door, so I picked up four. और आज वो दे रहे थे इसलिए मैंने चार लिए. He asked me which one is for you. I said, "You don't worry about it." और उन्होंने कहा आपके लिए कौन सा है? But we want this. लेकिन हमें ये चाहिए. The word is full of it. और जो संसार में वचन है पूरा इससे भरा हुआ है. You know when your difficult time comes. और जब कठिन समय आता है. These promises will make you fly. और ये वचन है, ये वादे हैं जो आपको आगे लेके जाएंगे. You won't feel the burden. और आपको उस बोझ महसूस नहीं होगा. Yes, there will be trouble. हाँ, परेशानी होगी. But the promises will make you fly. लेकिन वो वादे आपको आगे लेके जाएंगे. And when he gives you the promise. और जब वो वादा आपको देते हैं. Write them down. उसे लिखो. If you have a diary, mention on the date you got it. उस अगर आपके पास डायरी है तो वो तारीख लिखो जिस पर आप उसे मिला है. When you go back. और जब आप वापस जाएं. Turn the pages. उन पन्नों को पलटे. You will realize. आप जानोगे. No matter how difficult the situation was. चाहे कितनी भी कठिन परिस्थिति हो. Promises of God. परमेश्वर के वादे. Standing on the promises of God. परमेश्वर के वादों पर खड़ा रहना वो ही आपको आगे लेके जाएगा. प्रार्थना करें. Father, we thank you. पिता धन्यवाद करते हैं. Your promises. आपके वचन, आपके वादे. Grace given gifts. अनुग्रह द्वारा दिए गए एक तोहफा है. Thank you, God. धन्यवाद प्रभु. There is a promise for us tonight. और हमारे लिए एक वादा है प्रभु आज की शाम. The promise you gave the disciples 2000 years ago. और जो वादा आपने शिष्य को दिया था 2000 वर्ष पहले. Where two or three are gathered in my name. जहाँ दो या तीन मेरे नाम में उपस्थित हो. I will be there. मैं वहाँ रहूँगा. You are here tonight. और आप यहाँ पर हैं आज की शाम. Every word. हर एक वचन. Every promise. हर एक वादा. You are fulfilling it. आप पूरा कर रहे हो. Even in when we don't know God. और जब हम नहीं जानते प्रभु तब भी. Even when we are asleep. जब हम सो रहे हैं तब भी. You are fulfilling your promise. आप अपने वचन को पूरा कर रहे हैं प्रभु. धन्यवाद प्रभु. You are a God who can be trusted. आप एक प्रभु हो जिस पर भरोसा किया जा सकता है. Your promise, you can be trusted. और आपके वादों पर भरोसा किया जा सकता है. You never fail. आप कभी नहीं हारते. You never lie. आप कभी झूठ नहीं बोलते. You always fulfill. आप हमेशा परिपूर्ण करते हैं. Give us the faith. हमें विश्वास दे प्रभु. That we can see the promises. ताकि हम आपके वादों को देख सकें. That we can live by them. और उसके द्वारा जी सके. And have victory in our lives. और हमारे जीवन में विजय पाए. Thank you, God. धन्यवाद प्रभु. Thank you, you can stand on the promises of God. धन्यवाद कि हम आपके वादों पे खड़े हो सकते हैं. Thank you, God. धन्यवाद. Tonight. और आज की शाम. We just pray. हम प्रार्थना करते हैं. Each one sitting here. हम में से हर एक जो यहाँ मौजूद है. Even those who could not be with us today. और वो भी जो आज आ नहीं पाए. That you will be with them. कि आप उन सब के साथ रहें. Give us a promise for this year, God. और इस साल के लिए हमें एक वादा दे प्रभु. For our lives, हमारे जीवन के लिए, families, हमारे परिवारों के लिए, workplace, हमारे कार्यस्थल के लिए, और सेवकाई के लिए. Lord, speak to us. प्रभु हमसे बातें करें. Reveal yourself to us. और हमें आपका दर्शन दें. Through your promises, God. आपके वादों के द्वारा. Give us encouragement.
हमें प्रोत्साहित करें edifies और हमें प्रोत्साहन दे प्रभु promise of your love आपके प्रेम के वादे प्रभु your grace आपके अनुग्रह के your direction और आपकी दिशा के thank you father धन्यवाद पिता we seek those promises और हम उन वचनों को उन वादों को खोजते हैं उनकी इच्छा रखते हैं प्रभु we love you Lord हम आपसे प्रेम करते हैं speak to our hearts God हमारे हृदय से बातें करें give us a word in season father और हमें वचन दे प्रभु इस सीजन in every season speak to us हर एक परिस्थिति में प्रभु हमसे बातें करें आपकी आत्मा के द्वारा give us a word और आपका वचन दे प्रभु encourage us हमें प्रोत्साहन दे edify us हमें edify करें strengthen us और हमें सामर्थ्य दे a vision father और एक दर्शन दे for our lives हमारे जीवन के लिए give us souls father और आत्माएं दे प्रभु lost souls father और जो खोए हुए प्रभु that we have a desire to reach them कि हमारी एक इच्छा हो उन तक पहुंचने की प्रभु win them उन्हें जीतने की lives would change जीवन बदल जाए प्रभु thank you God धन्यवाद प्रभु thank you for this place धन्यवाद इस जगह के लिए your promise being fulfilled here और ये आपका वादा है जो यहां पूरा हो रहा है you are with the church आप कलीसिया के साथ हैं your faithfulness और आपकी विश्वास योग्यता your guidance और आपकी अगुवाई may we live our lives looking up to you और हम अपना जीवन आपकी ओर देख कर जिए प्रभु help us God हमें मदद करें thank you father धन्यवाद thank you tonight धन्यवाद प्रभु आज की शाम यीशु के नाम से amen